الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين وقال الله تعالى في مقام آخر الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز Sadaqallahu'l-Azim. Buzurgan-e-Muhtaram, Naujawan-e-Islam, Buzurgo-aur-Dosto, Allah Ta'ala ka bahut bada ihsan aur karam hai ki usne hum sabko insaan banaya اور مسلمان بنایا اور مسلمانوں میں بھی بہترین امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت نے پیدا فرمایا یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا احسان ہے کہ ہم کو آخری نبی کی امت میں پیدا فرمایا تو ہم کو چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے انتہا شکر بجا لائیں اور اللہ تعالیٰ کو شکر گزار بندہ بہت پسند ہے اللہ تعالیٰ شکر گزاری کو بہت پسند فرماتے ہیں حضرت یونس علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے نبی ہیں جب حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی نے نگل لیا تو حضرت یونس علیہ السلام نے اللہ رب العزت کی بڑائی کو بیان کیا اللہ رب العزت کی تعریف کو بیان کیا تو اللہ تعالیٰ نے ان کو اس مچھلی کے پیٹ سے نجات دی اور پھر بعد میں فرمایا کہ اگر یونس مچھلی کے پیٹ میں خدا کی تعریف کو بیان نہ کرتے اور اللہ کی بڑائی کو بیان نہ کرتے اس کی تعریف نہ کرتے تو قیامت تک حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں ہی رہتے اللہ تعالیٰ کو تعریف کرنا بہت پسند ہے اور اسی تعریف کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ سے نجات عطا کی اسی لیے ہم سب کو چاہیے کہ ہم اللہ رب العزت کی تعریف بیان کریں اس کی حمد و ثنا بیان کریں اور اللہ تعالیٰ نے جو احکامات ہم پر نازل کیے ہیں ان پر عمل کریں بہت سارے مسلمان ایسے ہیں جن کو پنج وقتہ نمازوں کی بھی توفیق نہیں ہوتی اور بہت سارے مسلمان تو ایسے ہیں جن کو جمعہ پڑھنے کی بھی توفیق نہیں ہوتی اور پھر ہم اپنے آپ کو مسلمان سمجھتے ہیں بظاہر تو ہم نام نہاد مسلمان ہیں لیکن اسلام سے ہمارا کہیں بھی تعلق نہیں ہے اور پھر ہم رزق کا رونا روتے ہیں کہ اللہ نے ہمارے رزق میں برکت نہیں دی کاروبار میں برکت نہیں دی اور ہر طرح کی تنگ دستی کی ہم شکایت کرتے ہیں اور طرح طرح کے عاملوں کے پاس اور باباؤں کے پاس ہم جاتے ہیں کہ کوئی ایسا نسخہ بتا دیجئے کوئی وظیفہ بتا دیجئے کوئی ایسا تعویذ دے دیجئے جس کے ذریعے سے کاروبار میں برکت ہو جائے روزی روٹی میں برکت ہو جائے گھر میں برکت ہو جائے گھر سے تنگ دستی دور ہو جائے اور لڑائی جھگڑے ختم ہو جائیں نا اتفاقیاں ختم ہو جائیں اور سب مل کر اتفاق کے ساتھ ہم رہنے لگ جائیں جب ہم پیدا کرنے والے کی عبادت نہیں کرتے اس کی تعریف کو بیان نہیں کرتے اس کی حمد و ثنا نہیں کرتے تو بتائیے کہاں سے ہمارے گھروں میں اور ہمارے رہنے والوں میں بسنے والوں میں اتفاق کہاں سے پیدا ہوگا جب ہم خدا کی عبادت نہیں کرتے تو اللہ تعالیٰ ہم کو کہاں سے خوش رکھیں گے تو لہٰذا تمام مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ اللہ کی عبادت کریں کثرت کے ساتھ اس کی تعریف بیان کریں اور اس کی حمد و ثنا کریں اور کثرت کے ساتھ توبہ کرنے کا معمول بنائیں ابھی چند دن پہلے ایک عالم دین ہمارے شہر میں آئے تھے انہوں نے کہا کہ لوگ کہتے ہیں کہ توبہ کرنا واجب ہے لیکن میں کہتا ہوں کہ توبہ کرنا فرض ہے کیوں فرض ہے اس لیے فرض ہے کہ بندہ جب گناہ کرتا ہے تو جب تک
अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने माफ़ी नहीं मांगता, तौबा नहीं करता, तो उसका गुनाह भी माफ़ नहीं होता। और जब गुनाह माफ़ नहीं होता तो बंदा ज़ाहिर सी बात है जहन्नम में ही जाएगा ना। तो जहन्नम से बचने के लिए तौबा करना ज़रूरी है, तौबा नहीं करेगा तो जहन्नम में जाएगा। इसीलिए अल्लाह ताला, इसीलिए तौबा करना फ़र्ज़ है। और अक्सर मुसलमान इससे गाफिल हैं, तौबा की तो हमें तौफीक ही नहीं होती। तौबा से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का क़ुर्ब हासिल होता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बहुत खुश होते हैं और बंदों को ऐसे इनामात से नवाजते हैं जिसका उसको वहमो गुमान भी नहीं होता। इसीलिए कसरत से तौबा करने का अहतमाम करें, अस्तगफार करें और अच्छे काम करने की आदत डालें। बहुत सारे लोग शिकायत करते हैं कि रिज़्क की तंगी है, तो उसका असल मसला ये होता है कि हम बहुत सारी चीज़ें अपनी रहने सहने वाली ज़िंदगी में ऐसे काम कर लेते हैं जिसकी वजह से अल्लाह ताला रिज़्क की तंगी को हमारे ऊपर पैदा कर देते हैं। तो ज़रूरत इस बात की है कि हम ऐसे काम करें जिनसे अल्लाह ताला खुद हमें रिज़्क देने वाले बन जाएं। तो बहुत सारे अमाल ऐसे हैं जिनको करने से अल्लाह ताला खुश होकर बंदे को बहुत ज़्यादा नवाजते हैं, जिसमें से ये है कि हम खुद नमाज़ की पाबंदी करें और अपने अहले खाना को नमाज़ की पाबंदी करवाएं। हम खुद अल्लाह ताला की इबादत नहीं करेंगे तो अल्लाह ताला हमें रिज़्क क्यों देंगे। अल्लाह ताला जब नाराज़ होते हैं तो बंदे से सबसे पहले तौबा की तौफीक छीन लेते हैं और फिर उसका रिज़्क छीन लेते हैं, ताकि बंदा परेशान हो और फिर अल्लाह ताला की तरफ लौट जाए। लेकिन बंदे ऐसे हैं कि जब रिज़्क की तंगी होती है तो बजाय तौबा की तरफ आने के, अल्लाह की तरफ रुजू होने के, हम लोगों के सामने हाथ फैलाते हैं, आमिलों के पास तावीज़ें लेते हैं और कर्ज़ लेने की हम कोशिश करते हैं, ना कि अल्लाह ताला की तरफ हम रुजू होते हैं। हमको चाहिए कि जब भी हमें कोई परेशानी पेश आए फौरन अल्लाह ताला के सामने तौबा करें, दो रकत नमाज अदा करें सलातो तौबा की, और अदा करने के बाद रो रो कर गिड़गिड़ा कर अल्लाह ताला से दुआ मांगें कि ऐ अल्लाह जो मुझसे गुनाह हो गया है माफ़ कर दीजिए, और फिर अपनी परेशानी का हल अल्लाह ताला के सामने रखें। तो जाहिर सी बात है अल्लाह ताला हर एक की फरियाद को सुनने वाले हैं। एक हदीस में आता है कि जब बंदा गुनाह करता है और उसके गुनाह इतने हो जाते हैं कि ज़मीन से लेकर आसमान तक भी अगर उसके गुनाह भर जाते हैं, तो अल्लाह ताला उन गुनाहों को एक नदामत पर दिल की नदामत के साथ अगर हम अल्लाह ताला से माफ़ी मांगते हैं तो अल्लाह ताला हमारे उन तमाम गुनाहों को जो ज़मीन से लेकर आसमान तक हमने किए हुए हैं सारे गुनाहों को अल्लाह ताला माफ़ कर देते हैं। अल्लाह ताला बड़े रहीम हैं। लिहाजा अल्लाह ताला से तौबा करें, अल्लाह ताला से रुजू होने की कोशिश करें। तो रिज़्क की जो अल्लाह ताला की तरफ से रिज़्क की जो कुंजी हमें मिलती है वो नमाजों के ज़रिए से मिलती है। और एक हदीस जो पिछले जुमा भी मैंने बयान की थी, नौम सुबहती यमना और रिज़्का, कि अल्लाह ताला सुबह के वक्त जो बंदा सोता है उसके रिज़्क को रोक लेते हैं। सुबह के वक्त सोने का मामूल ना बनाएं, फजर की नमाज अदा करें, उसके बाद चंद मामूलात ऐसे हम अपने ज़िम्मे रख लें जिनको अदा करने से और हमारे रिज़्क में इजाफा हो, कारोबार में बरकत हो। तो फजर की नमाज का अहतमाम करें और अपनी औलाद को भी और अपने घर वालों को भी इसका अहतमाम करवाएं। इसी तरह कसरत के साथ अस्तगफार करने से अल्लाह ताला रिज़्क को बढ़ाते हैं। कसरत अस्तगफार, पिछले जुमा भी आयत बयान की गई थी, फ़कुलतु अस्तग़फिरू रब्बकुम इन्नहु काना गफ्फारा। अस्तगफार के ज़रिए से अल्लाह ताला गुनाहों को मिटाकर रहमत की बारिश नाज़िल फरमाते हैं, गुनाहों को माफ़ फरमाकर। और सिर्फ एक शख्स के गुनाहों को नहीं, बल्कि जो बंदा अस्तगफार करता है आसपास के रहने वालों को अल्लाह ताला उस अस्तगफार करने वाले की बरकत से उसके तमाम गुनाहों को माफ़ फरमाकर उस पर रहमत वाली बारिश नाज़िल फरमाते हैं। लिहाजा अस्तगफार कसरत से करना चाहिए। अस्तगफार की वजह से अल्लाह ताला ने बहुत सारे इनामात रखे हैं कि अल्लाह ताला बारिश भी देते हैं और बागात भी अता करते हैं और रिज़्क की तंगी को भी दूर करते हैं और तमाम गुनाह भी माफ़ हो जाते हैं, दिल पाकीज़ा हो जाता है और तौबा की तौफीक हो जाती है। जिस बंदे को तौबा की तौफीक ना हो और जिस बंदे को अल्लाह के सामने रोना ना आए, समझ जाए कि उससे अल्लाह ताला नाराज़ है, इसीलिए अल्लाह ताला को मनाने की कोशिश करें। तीसरी बात यह है कि अल्लाह के रास्ते में खर्च करने वाले बन जाएं।
जितना हम अल्लाह के रास्ते में देंगे अल्लाह ताला उसका 10 गुना ज़्यादा हमको अता करेंगे। आजकल मुसलमानों को जमा करने की आदत बहुत है, खर्च करने की आदत नहीं है, लिहाजा जितना हम कमाते हैं उसका पौन हिस्सा अल्लाह के रास्ते में खर्च करने की हम कोशिश करें। हज़रत राबिया बसरिया रहमतुल्लाहि अलैहा का वाकया है कि एक दफ़ा उन्होंने एक फ़कीर उनके घर पर आया तो उसको एक रोटी थी उनके पास, उसको उन्होंने खैरात कर दिया। सिर्फ एक रोटी उनके पास मौजूद थी इसीलिए उस फ़कीर को उन्होंने एक रोटी दे दी। शाम को जब भूख लगी, रोज़े की हालत में थे, रोज़ा खोला, अब रोज़ा खोलने के बाद खाने के लिए कुछ नहीं था तो अल्लाह ताला से दुआ करने लगे कि आए अल्लाह कुछ इंतज़ाम कर दीजिए कि रोज़ी का इंतज़ाम हो जाए, खाने का इंतज़ाम हो जाए। तो हज़रत राबिया बसरिया के दरवाज़े पर एक शख्स आया और आकर उसने कुछ खाने की चीज़ें हज़रत राबिया बसरिया को तो हदीयतन दी। तो हज़रत राबिया बसरिया ने कहा कि क्या है, तो कहा कि रोटियां हैं। कहा कितनी रोटियां हैं, तो कहा 9 रोटियां हैं। तो खादिमा से हज़रत राबिया बसरिया ने कहा कि देखो ये जो 9 रोटियां हैं ये मेरे हिस्से की नहीं हैं, ये किसी और का हिस्सा है, लिहाजा उस देने वाले को वापस दे दो और कहो कि चला जाए, ये राबिया बसरिया का नहीं है। कुछ देर के बाद फिर एक शख्स आया और आकर उसने फिर रोटियां दी। खादिमा ने दरवाज़ा खोला और 9 रोटियां लेकर फिर राबिया बसरिया के पास गईं और जाकर कहा कि रोटियां आई हैं। तो हज़रत राबिया बसरिया ने खादिमा से पूछा कि कितनी रोटियां हैं, तो राबिया बसरिया की खादिमा ने कहा कि 9 रोटियां हैं। तो राबिया बसरिया ने फिर उसको इनकार कर दिया कि जाओ ये भी हमारी नहीं है। तीसरी मरतबा भी ऐसा ही हुआ तो खादिमा को बहुत भूख लगी हुई थी, उसने हज़रत राबिया बसरिया से कहा कि रख क्यों नहीं लेती, इतना सारा आ रहा है तो रख क्यों नहीं लेती। तो हज़रत राबिया बसरिया ने कहा कि सुबह को मैंने एक रोटी अल्लाह के रास्ते में खैरात की थी और अल्लाह ताला वादा फरमा रहे हैं कुरान करीम में, मन जा अबिल हसनति फलहु अशरु अम्थालिहा, जो बंदा मेरे रास्ते में एक दफ़ा खर्च करता है मैं उसको दुगना अता कर 10 गुना ज़्यादा अता करता हूँ। तो 9 रोटियाँ आई हैं, जब तक 10 नहीं आएंगी उस वक्त तक मैं कबूल नहीं करूँगी। इतना पुख्ता ईमान राबिया बसरिया का था। तो खादिमा थी, खादिमों के अंदर थोड़ी बहुत आदत तो होती है, तो राबिया बसरिया की खादिमा ने कहा कि 10 रोटियां ही आ रही हैं लेकिन एक रोटी चुपके से मैं अपने बगल में रख रही हूँ, आपको सिर्फ 9 रोटियां बता रही हूँ, जितनी मरतबा भी आई हैं 10 रोटियां ही आई हैं। तो अल्लाह ताला पर इस तरह अगर हमारा यकीन हो जाए तो फिर गैब के ख़जाने हमारे लिए खुल जाते हैं। रिस्क की तंगी का रोना ही नहीं चाहिए, रोना ही नहीं चाहिए, क्योंकि रिस्क का जिम्मा अल्लाह रब्बुल इज्जत, अल्लाह ताला काफिरों को खिला रहे हैं तो क्या हमको भूखा मार देंगे। अल्लाह ताला रज़ाक हैं, असल में हम उसके दरबार में जाते नहीं हैं, मांगते नहीं हैं, वो तो माइल बकरम है, कोई साइल ही नहीं, मांगने वाले ही उसके दरबार में जाते नहीं हैं तो वो क्यों अल्लाह हमको अता करेंगे। इसीलिए ज़रूरत इस बात की है कि अल्लाह के रास्ते में खर्च करें और इस यकीन के साथ खर्च करें कि जितना हम खर्च कर रहे हैं अल्लाह उसका 10 गुना हमें ज़्यादा अता करेंगे, और इसका वादा कुरान करीम में अल्लाह ताला ने फरमाया है और अल्लाह ताला अपने वादे की खिलाफ वर्जी नहीं करते हैं। लिहाजा अल्लाह के रास्ते में खर्च करने वाले बन जाएँ। और बहुत सारे ऐसे काम हम करते हैं जिनकी वजह से अल्लाह ताला रिस्क को रोक लेते हैं, जिनमें से ये है कि जूता पहनकर खाने से अल्लाह ताला रिस्क की तंगी को पैदा कर देते हैं, और ये आम हमारे अंदर रिवाज है कि जूता पहनकर हम लोग खाते हैं। दावतों में भी इस तरह का रिवाज है, कहीं बाज़ारों में हम गए, कहीं दही बड़ी की मंडी लगी हुई है, कहीं हरीस की मंडी लगी हुई है, जूता पहनकर हम खाते हैं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जूता पहनकर खाने से रिस्क की तंगी पैदा हो जाती है, और इस तरह का माहौल आम है। शादियों में भी हम जाते हैं तो टेबलों पर बैठकर खाते हैं तो चप्पल हमारे पैर में पहनी हुई होती है, इससे रिस्क में तंगी पैदा होती है। ये छोटी छोटी बातें होती हैं जो हमें पता नहीं होती, लेकिन इसका बहुत बड़ा नुकसान हमारी ज़िंदगियों में होता है। लिहाजा चप्पल पहनकर खाने से गुरेज करें। इसी तरह खड़े होकर खाने से भी अल्लाह ताला रिस्क की तंगी को पैदा कर देते हैं।
खड़े होकर खाने का भी आम रिवाज है, हत्ता के रमज़ान के महीने में जो हमारे मस्जिदों के सामने इफ्तार पार्टियां होती हैं उसमें भी खड़े होकर खाना खाया जाता है। सवाब की नीयत से खाना खिला रहे हैं और खड़े होकर खाना खिला रहे हैं। अब जब उनसे कहा जाता है कि खड़े होकर क्यों खिला रहे हैं, बैठा कर खिलाइए, तो कहते हैं कि उस तरह का इंतज़ाम नहीं है, बारिश आ रहा है। तो ऐसी दावतों से तो ना करना बेहतर है कि आप लोगों को खिला रहे हैं, उल्टा रिस्क की तंगी, जितने लोग खड़े होकर खाएंगे उसका वबाल इनको होगा जो खिलाने वाले हैं। लिहाजा इस तरह की दावतों से गुरेज करें, खड़े होकर ना खिलाएं। दावतों में भी ये रिवाज अब आम होने लगा है कि मुख्तलिफ किस्म के बर्तन रखे होते हैं, उसमें से आपको जो पसंद है वो डाल लें और खड़े होकर खाएं। तो इस तरह के रिवाज से बचने की कोशिश करें। बैतुल खला में नंगे सर जाने से भी रिस्क की तंगी अल्लाह ताला पैदा कर देते हैं। ये सब अहादीस की बातें हैं। बैतुल खला में नंगे सर जाना एक आम सी बात है। जिनको तो आदत है टोपी पहनने की फिर तो ठीक है, लेकिन जिनको आदत नहीं है वो अक्सर बैतुल खला में नंगे सर जाते हैं। इससे अल्लाह ताला रिस्क की तंगी को पैदा कर देते हैं, कारोबार को तंग कर देते हैं। लिहाजा कम से कम जब बैतुल खला में जाया करें तो दस्ती रुमाल वगैरह से अपने सर को ढाँक कर बैतुल खला में जाएँ, ताकि अल्लाह ताला हमें इस बुरी लानत से बचाए। इसी तरह बैतुल खला में बात करने से भी रिस्क की तंगी पैदा हो जाती है। बैतुल खला में बात करना पहले तो समझ में नहीं आता था, जब से सेलफोन आया है उस वक्त से तो लोग बाकायदा फ़ोन उठाकर बात करते हैं कि मैं अभी फ़िलहाल वॉशरूम में हूँ, बाद में फ़ोन लगाइए। ऐसे बहुत सारे वाकियात हैं जो बैतुल, इतना इमरजेंसी भी नहीं होता है कि बैतुल खला में आप बात करने लग जाएं। एक तो वहाँ जरासीम, फिर ऊपर से रिस्क की तंगी का अल्लाह ने ये बोझ डाल रखा है, लिहाजा इससे भी गुरेज करें। इसी तरह मेहमान जब घर में आते हैं तो लोग समझते हैं, एक बोझ सा महसूस करते हैं कि मेहमान आए हैं, अब इनको पकाना पड़ेगा, इनको खिलाना पड़ेगा। इससे भी अल्लाह ताला नाराज़ हो जाते हैं। मेहमान का आना अल्लाह ताला की एक नियामत है। जिस घर में मेहमान कसरत से आते हैं अल्लाह ताला उनको रिस्क भी बहुत ज़्यादा अता करते हैं। लिहाजा अपनों से ज़्यादा मेहमान पर खर्च करने की आदत डालें। जब भी मेहमान आए उनको अच्छे से अच्छा खिलाने की हम कोशिश करें, अपनी जो इस्तेदाद है उसके बकदर। लिहाजा मेहमान को बोझ ना समझें। बग़ैर हाथ धोए खाना खाने से भी अल्लाह ताला रिस्क की तंगी को पैदा कर देते हैं, लिहाजा हाथ धोकर खाने की आदत डालें। इसी तरह मस्जिद में दुनिया की बातें करने से भी अल्लाह ताला रिस्क, ये भी आम सी बात है कि बंदा नमाज के इरादे से मस्जिद में आता है, अगर कुछ वक्त बाकी हो, कोई साथी मिल जाए या कोई फ़ोन वगैरह आ जाए तो मस्जिद ही में दुनिया की बातें करने लग जाते हैं। अल्लाह ताला इससे भी हमारी हिफाजत फरमाए। फ़कीर को झिड़कना ये तो अल्लाह ताला के दरबार में बहुत बड़ा गुनाह है कि अगर आपके अंदर इस्तेआत है तो फिर उसको दे दीजिए, अगर आपके पास इस्तेआत नहीं है तो फिर उससे कह दीजिए माफ़ कर दीजिए, आगे चले जाइए। ये अल्फाज हैं, फ़कीर को रुसवा ना करें, जलील ना करें कि इतने हट्टे कट्टे होकर कमाते नहीं हो। इस तरह की बातें अल्लाह ताला को आपके अंदर देने की ताकत है तो दीजिए, नहीं देना चाहते तो प्यार से उसको आगे बढ़ा दीजिए। इसी तरह मगरिब की नमाज के बाद, मगरिब और ईशा के दरमियान कोई उज्र नहीं है, ऐसे ही सो रहे हैं। बहुत सारे मकामात पर मस्जिदों में देखने को मिलता है कि मगरिब से लेकर ईशा के दरमियान में लोग आराम से लेटे हुए होते हैं। बग़ैर उज्र के मगरिब से और मगरिब और ईशा के दरमियान सोने से भी अल्लाह ताला रिस्क की तंगी को पैदा कर देते हैं, इससे भी बचने की कोशिश करें। फ़र्ज़ नमाज को कज़ा कर देने से भी अल्लाह ताला नाराज़ हो जाते हैं। एक हदीस चंद दिन पहले नज़रों से गुजरी थी कि एक फ़र्ज़ नमाज को कज़ा करने की वजह से 80 साल तक कोड़े मारे जाते हैं। 80 साल तक एक नमाज को कज़ा करना, तर्क करना नहीं, कज़ा करना, अपने वक्त पे अदा नहीं करें, बाद में अदा करें, इसको कहते हैं कज़ा। एक फ़र्ज़ हम तो तर्क ही कर देते हैं, पता ही नहीं है हमें कितनी नमाजें हमारी जवानी से लेकर अब तक छूटी हैं। लिहाजा एक नमाज को कज़ा करने का गुनाह 80 साल तक कोड़े मारे जाते हैं। और यहाँ पे इस हदीस में बयान किया जा रहा है कि फ़र्ज़ नमाज को कज़ा करने से अल्लाह ताला रिस्क की तंगी को पैदा कर देते हैं। इसी तरह झूठ बोलने से अल्लाह ताला रिस्क की तंगी को पैदा करते हैं, ये भी आम सी बीमारी है हमारे अंदर। औलाद को बुरा भला, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अपनी औलाद को जानबूझकर हमेशा डांटते रहते हैं, हमेशा डांटते रहते हैं, तो इससे भी अल्लाह ताला रिस्क, यूँ समझ लीजिए जैसे कि औलाद उन पर बोझ बनी हुई है, औलाद को बोझ समझते हैं, इसीलिए अल्लाह ताला उसके अंदर रिस्क की तंगी को पैदा कर देते हैं। नज़रों की हिफाजत ना करना,
بدنظری کرنے کی وجہ سے بھی اللہ تعالیٰ رزق کی تنگی کو پیدا کر دیتے ہیں، اور بدنظری کے بہت سے نقصانات احادیث میں آئے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے اولاد بے حیا بنا دیتے ہیں، نظروں کی حفاظت نہ کرنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ جو ہم سفر زندگی کا ہم سفر ہمیں دیتے ہیں وہ بھی اسی طرح ہوتا ہے۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے آیت بھی نازل فرمائی، الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات، کہ بدبخت مردوں کے لیے بدبخت عورتیں اور بدبخت عورتوں کے لیے بدبخت مرد ہیں، پاکیزہ مردوں کے لیے پاکیزہ عورتیں ہیں، پاکیزہ عورتوں کے لیے پاکیزہ مرد ہیں۔ اسی لیے چاہیے کہ اپنے نظروں کی خاص طور پر حفاظت کریں، کیونکہ نظروں کی نظر سے انسان دیکھتا ہے لیکن اس کا اثر ہمارے دل پر ہوتا ہے، دل گناہ کر بیٹھتا ہے۔ اب جب دل گناہ کرتا ہے تو دماغ میں اس کے وسوسے پیدا ہو جاتے ہیں، اور جب دماغ گندا ہو جاتا ہے تو انسان کی ساری زندگی گندگیوں میں گزرنا شروع ہو جاتی ہے۔ اسی لیے بدنظری سے بچنے کا اہتمام کریں۔ اسی طرح اپنے باپ کو نام لے کر پکارنے سے بھی رزق کی تنگی پیدا ہو جاتی ہے، اور گھر میں جالے رکھنے سے، صبح کے وقت سونے سے، اور راستے میں یا کسی سایہ دار جگہ میں درخت کے نیچے وغیرہ پیشاب کرنے سے، ان سب چیزوں سے اللہ تعالیٰ رزق کو چھین لیتے ہیں۔ اسی طرح وقت کی کمی ہے، شرکیہ کلمات بولنے سے بھی اللہ تعالیٰ ناراض ہو جاتے ہیں، یہاں تک کہ بندہ مسلمان بھی نہیں رہتا۔ آج کل ہمارے بچے اسکولوں میں جاتے ہیں تو وہاں پر ان کو وندے ماترم سکھایا جاتا ہے۔ وندے ماترم کے معنی، اصل میں وندنا کے معنی آتے ہیں پوجا کرنے کے،